धार जिले के ग्राम तिरला में और प्रेमनगर के सभी वार्ड और मोहल्लों में सर्दी, खांसी और बुखार के मरीजों के लिए मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी के आदेश मुताबिक एवं BMO डॉक्टर अशोक कुमार पटेल के मार्गदर्शन में सभी ANM और कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर प्रशिक्षणार्थियों द्वारा घर घर जाकर सर्वे किया। उक्त सर्वे में कुल 990 घरों का सर्वे किया, जिनमें 5050 व्यक्तियों की स्क्रीनिंग हुई। स्क्रीनिंग किए गए लोगों से 18 संभावित मरीज खोए। संभावित मरीज और अन्य कर्मचारियों का कोरोना टेस्ट सैंपल लिया गया। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र तिरला पर फीवर क्लिनिक की स्थापना भी की गई, जिसमें सर्दी, खांसी, बुखार के मरीजों की विशेष जाँच कर पंजीयन किया गया। उक्त जानकारी लक्ष्मण शिवले द्वारा दी गई। 20/6/2019 में कंटेनमेंट एरिया के रहते हुए सभी दूर सर्वे किया जा रहा है। इसमें डॉक्टर पटेल सर BMO के द्वारा टीम बनाई गई। इसमें सभी NM सदस्य, CHO, फाइल और ट्रेनिंग सेंटर के सभी छात्र और सुपरवाइजर LHB रत्ना प्रभाकर घर घर सर्वे कर रहा है। अभी तक 180 कम से कम घर कर लिए। इसमें से कोई सर्दी खांसी वाले नहीं मिले और पूरे तिरला का आज 5000 की पॉपुलेशन है। सभी दूर सर्वे किया जा रहा है। तो अभी तक कितना एरिया कर चुके हैं? अभी तक छतरीपुरा हो गया और तिरला में 80 लोगों की तिरला में स्क्रीनिंग करी। उसमें से सभी नॉर्मल है और सभी स्वस्थ हैं। BMO साहब के मार्गदर्शन में आज हमने यहाँ पे सर्वे दल गठित किया है, जो फील्ड में जाके फीवर और सर्दी खांसी सामान्य मरीजों का परीक्षण करेगी और जो भी संभावित मरीज अगर सर्दी खांसी के मिलेगा तो उसको धार से टीम आकर फीवर क्लिनिक में आएंगे और उनका सैंपल लिया जाएगा, कोरोना सैंपल लिया जाएगा। ये एहतियात तौर पे सर्वे किया गया है। अगर कोई पाया जाता है कोई मरीज तो गाँववासियों की सुविधा रहेगी कि ताकि जल्दी डिटेक्ट हो जाए और गाँव में फैल नहीं पाए, इसलिए एहतियात तौर पर हमने सर्वे करवाया है। ये सर सर्वे पूरे गांव का होगा सर कि कंटेनमेंट एरिया? ये शासन के निर्देशन में कंटेनमेंट एरिया का करवाया जा रहा है, सर्वे करवाया जा रहा है। उसके बावजूद भी हम लोग पूरे गांव का ही कर रहे हैं। ग्लोबल इंडिया टीवी के लिए धार से जितेंद्र वर्मा की रिपोर्ट।